Hello experience, welcome you all once again to our Manual Law Entrance channel. So today in this particular video we are going to see top 20 MSCET law colleges for 3 years as well as 5 years. So whether you are targeting for law 5 years or law 3 years after graduation or after 12, these colleges should be in your preference list and you should check out these colleges, what kind of fees is there, how many seat intakes is there in that particular college, how much is the total fee, so you can check whether you can afford or not, and then what will be the location of that particular college. At the end of this video we are going to do the cutoff analysis for 2022 and what kind of expected cutoff you might target for 2023 examination. Right, so for all those colleges we are going to see what is the lowest cutoff and what was the highest cutoff, so you will get an idea, okay, what you have to target and what kind of preparations will be needed if you are targeting top colleges for MSCET law 3 years or 5 years. But before that guys, if you are watching this video on Manure Education channel, then do subscribe our Manure Law Entrance, where you will be getting specific videos for law entrance preparation, strategy, planning, informations, exam updates and notifications, etc. So link has been given into the description, so kindly go and subscribe to that channel and be in touch and stay tuned for all the latest updates which we are putting it on our channel. Also, if you are preparing for law entrance, MS Law, CET, DU, LLB, BHU, NLSET, LSET, IIT, etc., then we have launched the batch. We have live batches as well as classroom batches. Also in the batches you will be getting ebooks, shortcut tricks, doubt class, recorded video lectures, topic tests, mock tests. You will be also added in the WhatsApp group. Throughout your preparations you will be solved 10,000 plus questions and mentorship will be there from our expert faculty. With these preparations you can target NLU, GLC, ILS, Symbiosis, OP Jindal, DU, BHU and all other entrance and all other top colleges which you are targeting. So if you are looking for classroom coaching, then also visit our Borivali, Vasai and Dadar centers. You can call on these numbers and you can call on these numbers and you can schedule the counseling. For more information, you can dial 888-285-1455. You can talk to the counselors and you can clear your doubts as soon as possible. So let's start guys. So guys, our first rank pe jo college hai, it is GLC Mumbai. You all know for law C, 3 years the seat will be 300 and for law 5 years the seat intake will be 240. For the fees for law 3 years, it would be 19,520. These are the approximate fees. So it might be change on depending upon the colleges. For law 5 years, for law 5 years 30,471. Second is ILS Pune. The seat index for law 3 years, it is 160. For seat index law 5 years, 240. अगर फीस की हम बात करें, इट विल बी 1,24,125 एंड फॉर 5 इयर्स 2,06,875. दिस नवलमल पुणे, इट द सीट इंडेक्स इज फॉर 3 इयर्स, इट इज 180 एंड 5 इयर्स के लिए 240 सीट्स है. फीस लॉ 3 इयर्स की 90,000 है एंड फॉर लॉ 5 इयर्स इट इज 1,50,000. जो भी ये फीस है, दीज फीस आर फॉर ऑल 3 इयर्स एंड फॉर 5 इयर्स, टोटल फीस इज देयर. ठीक है, For Rizvi law 3 years के लिए 180 seats हैं, 5 years के लिए 120. Fees 3 years के लिए 63,000 है, 5 years के लिए 1,05,000. DY Patil Navi Mumbai, it's also good college. Law 3 years के लिए इनके पास 120 seats हैं और 5 years के लिए भी same 120 seats हैं. Fees जो है law 3 years के लिए 1,14,000 है, 5 years के लिए 1,70,000 है. Marathawada Mitra Mandal Pune, also there are many students. If you are Pune, then you can target this college. This is also a very good college amongst the all top colleges. So 120 seats for law 3 years and 180 seats for law 5 years. Fees ki hum baat kare, 96,000 jo hai law 3 years ki fees hai, 1,05,000 law 5 years ki. The fees is approximate guys, it can be up and down. Yashwant Rao Chauhan Law College Pune, law 3 years ke liye 240 seats hain, law 5 years ke liye 180 seats hain. Fees ki ab baat kare, kafi kam fees hai inki. Law 3 years ke liye 28,665 and law 5 years ke liye 45,650. एडवोकेट बाला साहेब आपटे कॉलेज ऑफ लॉ दादर मुंबई में है. लॉ 3 इयर्स के लिए सीट्स इनके पास 60 सीट्स हैं एंड फॉर लॉ 5 इयर्स 120 सीट्स हैं. लॉ 3 इयर्स की जो फीस है इनकी, इट इज 1,14,000 एंड लॉ 5 इयर्स के लिए 1,20,000. सो आप देख सकते हो जो कंपैरिजन है फीस का, वो भी काफ़ी डिसेंट है, काफ़ी कम फीस है. महात्मा गांधी मिशन लॉ न्यू मुंबई, सो ये कॉलेज में 3 इयर्स और 5 इयर्स दोनों के लिए 60 सीट्स हैं और फीस भी काफ़ी कम है, 60,000 फॉर 3 इयर्स एंड 5 इयर्स के लिए 95,000.
प्रोग्रेसिव एजुकेशन मॉडर्न लॉ कॉलेज 180 सीट्स हैं 3 इयर्स के लिए एंड सेम 180 5 इयर्स के लिए. 69,000 जो है 3 इयर्स की फीस है एंड 110,000 5 इयर्स की. ये पूरे 5 इयर्स की एंड पूरे 3 इयर्स की फीस है. सो आप इसको डिवाइड कर सकते हो 3 एंड 5 इयर्स में, तो आपका वो एनुअल फीस जो है वो आपको पता चल जाएगा. नेक्स्ट हम देखते हैं 11th नंबर पे हमारा है यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई न्यू लॉ कॉलेज. यहाँ पे सिर्फ लॉ 5 इयर्स हैं, लॉ 3 इयर्स नहीं है, तो 60 सीट्स हैं यहाँ पे, ठीक है. और फीस की हम बात करें फॉर लॉ 5 इयर्स 2,50,000. एम के इज लॉ कॉलेज 180 सीट्स फॉर 3 इयर्स एंड 180 सीट्स फॉर 5 इयर्स. 3 इयर्स की फीस 48,000, 5 इयर्स की है 75,000. न्यू लॉ कॉलेज अहमदनगर 240 सीट्स हैं लॉ 3 इयर्स के लिए एंड 5 इयर्स के लिए 120 सीट्स हैं. फीस फॉर लॉ 3 इयर्स 12,888 एंड फॉर 5 इयर्स 21,480. सो ये भी काफ़ी, इफ यू आर फ्रॉम अहमदनगर और नियर बाय टू दीज एरिया सो यू कैन चेक आउट दिस कॉलेज. सो इनकी जो फीस है वो भी काफ़ी कम है, यहाँ पे सीट इंटेक्स भी है काफ़ी अच्छे. मानिकचंद पहाड़ी लॉ कॉलेज सीट की हम बात करें 3 इयर्स के लिए 180 सीट्स एंड 5 इयर्स के लिए इनके पास 120 सीट्स हैं. और फीस जो है, फीस भी काफ़ी कम है इनकी गाइस. फीस जो 3 इयर्स के लिए है, पूरे 3 इयर्स के लिए 9,855 और 5 इयर्स के लिए 18,350. ये जो सारे फीस यहाँ पे डिस्क्राइब की हुई है, ऑल दीज फीस इफ द कॉलेज इज अ गवर्नमेंट एडेड कॉलेज, जो ये फीस है वो एडेड कॉलेज की है. बहुत सारे कॉलेजेस में अनएडेड सीट्स का कोटा भी है, तो उसके लिए जो फीस है वो थोड़ी ज़्यादा होती है इससे. वो डिपेंड करता है कि आपका क्या कट ऑफ आता है. अगर आपका कट ऑफ अच्छा है देन आप एडेड के लिए डेफिनेटली जा सकते हो. अगर आपका कट ऑफ थोड़ा सा कम है, मार्क्स थोड़े से कम आए हैं एंड उस कॉलेज में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स हैं, तो फिर आपका जो है अनएडेड कोटा में वहाँ पर आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, जिसकी फीस इससे ज़्यादा होती है. सो ज़्यादा इन द सेंस, जैसे अभी यहाँ का एडेड में 9,855 है, सो जो एडेड की है वो अराउंड 15,000 to 20,000 आपकी होती है. SNBP लॉ कॉलेज पिंपरी चिंचवड़ पुणे में है. 3 इयर्स के लिए देखेंगे तो 120 सीट्स एंड 5 इयर्स के लिए 60 सीट्स हैं. 3 इयर्स की जो फीस है 54,000 एंड 5 इयर्स की 75,000. MC सोसाइटी AKK न्यू लॉ एकेडमी है पुणे में. 120 सीट्स एंड 120 सीट्स फॉर 3 एंड 5 इयर्स रिस्पेक्टिवली. एंड 3 इयर्स की जो फीस है 31,320 एंड 5 इयर्स के लिए 54,950. सो ये कॉलेजेस आप थोड़े से ध्यान में रख सकते हो. आप स्क्रीनशॉट्स वगैरह अगर आपको निकालने हैं निकाल सकते हो, या फिर सेव करके रख लीजिए वीडियो को, तो जब आपका कैप राउंड स्टार्ट हो तो आप टारगेट कर सको ये कॉलेजेस को, अपने प्रेफरेंस लिस्ट में उसको डाल सको. बट डेफिनेटली आपका जो कट ऑफ है उस कट ऑफ आपका स्कोर करना होगा आपको, ताकि ये टॉप कॉलेज में आपका एडमिशन हो सके. एंड में हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या कट ऑफ आपको टारगेट करना चाहिए, लोएस्ट और हाईएस्ट. तो आपको ये पर्टिकुलर जो 20 कॉलेजेस हैं, इन कॉलेजेस में यू माइट गेट द एडमिशन. सो व्हाट कट ऑफ यू शुड टारगेट, दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस एट द एंड ऑफ दिस वीडियो. अलॉन्ग विद दैट वी आर ऑल्सो गोइंग टू डिस्कस व्हाट वॉज द लास्ट ईयर कट ऑफ हाईएस्ट एंड द लोएस्ट. अकॉर्डिंग टू दैट यू माइट एक्सपेक्ट अ 2023 कट ऑफ. ठाकुर रामनारायण कॉलेज ऑफ लॉ दहीसर मुंबई में है, काफ़ी अच्छा कॉलेज है. बस इसके लिए जो आपका कट ऑफ है वो भी अराउंड आपका 110 या फिर बिटवीन 100 और 110 आपका होना चाहिए. सो यू माइट गेट अ एडमिशन इन दिस कॉलेज. यू कैन चेक आउट दिस कॉलेज एज वेल. 120 एंड 120 सीट्स हैं फॉर 3 इयर्स एंड 5 इयर्स. 3 इयर्स की जो फीस है इनकी 1,05,000 एंड 5 इयर्स की है 2 लाख. सो ये पूरे 5 इयर्स की है, आपको पूरे एक साथ नहीं भरनी होती है, आपको एनुअल बेसिस पे भरनी होती है. KES श्री जयंतीलाल एच पटेल लॉ कॉलेज ऑफ मुंबई 180 सीट्स फॉर 3 इयर्स, 5 इयर्स के लिए 240 सीट्स हैं. 3 इयर्स की जो फीस है इनकी 67,500, 5 इयर्स की है 1,10,000. VN पाटिल लॉ कॉलेज औरंगाबाद, इफ यू आर फ्रॉम औरंगाबाद तो औरंगाबाद में एक काफ़ी अच्छा कॉलेज है. अगर आपको लगता है कि कोई और कॉलेज है आपके नियर बाय में, आप कमेंट में मैंशन कीजिए. वी आर गोइंग टू एनालाइज दोज कॉलेजेस एंड वॉट काइंड ऑफ एक्सपेक्टेड कट ऑफ You can score to get into those colleges. So VN Patil जो law college है for 3 years and 5 years इनके जो cut off है for 3 years and 5 years इनकी जो seats हैं 60 and 60 seats हैं respectively for 3 years and 5 years. Fees भी काफ़ी कम है 9,855 and for 5 years 18,750. They also have a aided quota. GE Society NB Thakur Law College नासिक में है. So if you are from Nasik, so you can target this college. And apart from this college, you think that there are other colleges which you think that you need to know the cutoff, you need to know the fees and all. So kindly mention in the comment section. So we'll get to know and we'll try to make a video on that as well.
सीट्स अगर देखें हम यहाँ पे 240 सीट्स फॉर 3 इयर्स एंड 5 इयर्स के लिए 120 सीट्स हैं। फीस जो है 3 इयर्स की 22,305 रुपीज़ एंड फॉर 5 इयर्स 25,925 रुपीज़। ये जो फीस है इनकी, ये 2022 के जो उनकी फीस है, ठीक है, 2023 में ये फीस थोड़े से बहुत चेंज हो सकते हैं, सो आपको ध्यान रखना, बट ज़्यादा आपका डिफरेंस नहीं आएगा डेफिनेटली। सो ये जो फीस है, इट इज़ अप्रॉक्सीमेट फीस। सो ये कट ऑफ का थोड़ा सा हम लोग एनालिसिस कर लेते हैं कि लास्ट ईयर कैसा था, इस साल क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो इन 2022 द हाईएस्ट स्कोर फॉर लॉ 3 इयर्स वॉज 138, ठीक है। जो हाईएस्ट जो स्कोर आया था, इट वॉज 138 फॉर लॉ 3 इयर्स, ठीक है। सो इसको अकॉर्डिंग जो इनका कट ऑफ बना था, लोएस्ट कट ऑफ जो गया था वो 111, ठीक है। लोएस्ट कट ऑफ मतलब फर्स्ट राउंड होता है, देन सेकंड राउंड, देन थर्ड राउंड होता है। जो थर्ड राउंड में जो लास्ट एडमिशन हुआ था वो 111 में हुआ था। तो ऐसा नहीं कि आप टारगेट कर लो कि हाँ 111 में हो जाएगा मेरा, ऐसा नहीं है। डिपेंड करता है कि कितने स्टूडेंट इस साल अपियर करेंगे, क्या कॉम्पिटिशन लेवल होगा, पेपर टफ होगा, ईजी होगा, ठीक है, मॉडरेट होगा, डिपेंडिंग ऑन दैट आपका जो कट ऑफ है वो बनता है, ठीक है। ये 111 गया था वो ओपन कैटेगरी के लिए, एंड इफ यू आर ओएमएस स्टूडेंट, देन जो उनका लास्ट ईयर का कट ऑफ गया था वो गया था 123 तक। सो अगर आप ओएमएस कैंडिडेट हो, तो आप अगर जीएलसी या फिर आईएलएस पुणे के लिए टारगेट कर रहे हो, देन डेफिनेटली आपको स्कोर है इसके अबोव ही टारगेट करना है, ठीक है। और अगर हम लॉ 3 इयर्स की बात करें, ठीक है, और अगर हम लॉ 3 इयर्स की बात करें, टू गेट एडमिशन इन टॉप 10 कॉलेजेस इन महाराष्ट्र यू शुड टारगेट 115 टू 125 प्लस, ठीक है। टॉप 10 मतलब अभी 123 जीएलसी के लिए आ गया, एंड अगर आप थोड़ा सा और धीरे धीरे आईएलएस वगैरह नीचे जाते जाओगे, जो हमने पिछले स्लाइड में देखा, तो वैसे वैसे आपको अराउंड 115 से लेके 123 तक का आपको स्कोर है वो टारगेट करना है। तो अगर हम एवरेज की बात करें, तो आप लेके चलो कि आपको कैसे भी 120 से 125 टारगेट करना है, ठीक है। इतना आ गया तो आपका फर्स्ट राउंड में ही एडमिशन हो जाएगा, तो आपको ज़्यादा फिर प्रॉब्लम ना हो। अदरवाइज फिर फर्स्ट राउंड हो जाता है, फिर सेकंड राउंड है, फिर थर्ड राउंड है, तो वहाँ पे चांसेस आपके धीरे धीरे कम होते रहते हैं। और अगर आप टॉप 20 कॉलेजेस महाराष्ट्र में टारगेट कर रहे हो, जैसे हमने सेकेंड स्लाइड जो है हमारी, वो कॉलेजेस में अगर डिसेंडिंग ऑर्डर में एक बार देख रहे हो आप, तो जो एवरेज कट ऑफ जो बनता है वो 95 से लेके 114, इतना अगर आप ये स्कोर के मिडल बिटवीन अगर आपका स्कोर आता है, तो आप ये जो कॉलेजेस हमने सेकंड स्लाइड में देखे वो कॉलेजेस आप टारगेट कर सकते हो, यहाँ पे आपका एडमिशन हो सकता है। अगर हम 2022 की बात करें, फॉर लॉ 5 इयर्स जो हाईएस्ट स्कोर गया था, इट वॉज 122 एंड द कट ऑफ वॉज 106 फॉर ओपन कैटेगरी एंड 113 फॉर ओएमएस स्टूडेंट। सो इफ यू आर टारगेटिंग फॉर लॉ 5 इयर्स आफ्टर 12th, देन जो आपका जो कट ऑफ बनता है वो कट ऑफ देखिए, लास्ट ईयर जो कट ऑफ गया था, हाईएस्ट जो स्कोर गया था 122 एंड जो ओपन के लिए कट ऑफ गया था 106 फॉर महाराष्ट्र स्टूडेंट एंड फॉर ओएमएस 113। सो यहाँ पे भी आप लेके चलो, बिकॉज इस साल जरूरी नहीं, हर साल कंपटीशन बढ़ रहा है धीरे धीरे, इस साल बहुत ज़्यादा अगर स्टूडेंट ने अपियर किया है, अगर रजिस्टर किया, एंड देन जो पेपर है वो भी अगर उसका डिफिकल्टी लेवल हार्ड हुआ या फिर मॉडरेट से ज़्यादा हुआ, देन डेफिनेटली आपका जो स्कोर है, कट ऑफ है, वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो हाईएस्ट कितना आता है उसके ऊपर, देन हाईएस्ट के बाद कितने स्टूडेंट और ज़्यादा है जिन्होंने सेम मार्क्स स्कोर किया है, उसके अकॉर्डिंग जो आपका कट ऑफ है वो बनता है, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे लॉ 5 इयर्स की बात करूँ, तो अगर आप टॉप 10 कॉलेजेस के लिए टारगेट कर रहे हो, तो 110 टू 115 आप टारगेट करो, एंड टॉप 20 कॉलेजेस की अगर हम बात करें, तो वहाँ पे अगर आप टारगेट कर रहे हो, देन 90 टू 110 आप टारगेट आपको करना है कैसे भी। एंड अगर आपको जीएलसी और आईएलएस आपको लगता है कि नहीं मुझे सिर्फ जीएलसी वगैरह में जाना है, तो 115 टू 120 से नीचे आपको आना ही नहीं चाहिए। मॉक टेस्ट में आप मेक श्योर करो कि आपके इतने तो बनने ही चाहिए एग्जामिनेशन के पहले, उसके पहले आपको रुकना ही नहीं है, कंटिन्यू प्रैक्टिस कंटिन्यू रखना है आपको। अगर आपने मॉक टेस्ट वगैरह नहीं दिया है, प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं की है, तो आई सजेस्ट कि आप प्रिपरेशन जो है आज से ही स्टार्ट करो, बिकॉज कि बाद में आपको टाइम नहीं मिलेगा। एंड इफ यू आर फॉर लॉ 5 इयर्स, तो आपके बोर्ड्स के एग्जाम आने वाले हैं, ठीक है। तो बोर्ड्स के एग्जाम्स की प्रिपरेशन हो गई है आपकी, तो या तो फिर पहले से ही रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स वगैरह देखना स्टार्ट करो, रिसोर्सेस नहीं है सो डेफिनेट हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, उसके ऊपर भी हम वीडियोस बनाएंगे कि क्या मटेरियल्स अगर आप यूज़ कर सकते हो फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स एंड आप 12th की बोर्ड होने के बाद। ज्वाइन कोचिंग टू यू नो आपका जो पूरा प्रिपरेशन है वो एक फास्ट फेज में जाना चाहिए।
ठीक है, अदरवाइज आपका जो सिलेबस है वो ही नहीं होगा. तो टू टॉक टू आर काउंसलर्स नाउ, अगर आपको माइंड मेकअप कर लिया है कि अभी प्रिपरेशन करना है या फिर अभी जानना है किस तरीके से क्या आप कर सकते हो, तो 8828581455 पे अभी कॉल करिए या फिर व्हाट्सएप भी कर सकते हो आपकी जो भी क्वेरी है. और इसके साथ साथ आप हमारा मैन्युअल लॉ इंटरेस्ट चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर करना, जो भी अपडेट्स वगैरह रहेंगे इन टर्म्स ऑफ स्ट्रेटजी वीडियोज अभी हम डालने वाले हैं थोड़े टाइम में. सो आप सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जब भी वो वीडियोस आउट हो सो आपको जो अपडेट आ जाए. ठीक है, सोशल मीडिया पे आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं. अगर आप मुंबई से हो देन आप हमारे वसई दादर या फिर बोरीवली सेंटर जरूर विजिट कीजिए, वहाँ पे जो हमारे काउंसलर्स हैं आप उनसे 1-to-1 कनेक्ट कर सकते हैं एंड अपने जो भी डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं. ठीक है, सो ये नंबर आप पे कॉल कर सकते हो. हमारे वेबसाइट पे वीडियो लेक्चर्स, मॉक टेस्ट, बुक्स, सारे जो मटेरियल्स हैं वो अवेलेबल है. सो यू कैन चेकआउट आवर वेबसाइट manualedu.com/lawentrance. सो थैंक यू सो मच गाइज, आपने वीडियो एंड तक देखा और बने रहिए हमारे साथ एंड सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. अलॉन्ग विद दैट आप जो भी प्रिपरेशंस कर रहे हैं ऑल द बेस्ट फॉर ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. इसके अलावा अगर आपको कोई भी अपडेट चाहिए काइंडली लेट अस नो इनटू द कमेंट सेक्शंस. थैंक यू सो मच गाइज, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो.